अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए कोई रेसिपी नहीं लेकर आई, बल्कि आप लोगों को कैप्शन से भी पता चल गया होगा कि आज की वीडियो किस बारे में है। इससे पहले, आज से पहले मैं जितनी भी बेकिंग वगैरह करती थी या इसके अलावा डो मेकिंग करती थी, तो या तो वो मैं हैंड बीटर से करती थी, सिंपल जो आपके पास विस्कर होता है, या फिर अगर डो नीडिंग की बात है तो वो मैं सिंपल हैंड से करती थी। लेकिन अब मेरी मुश्किल हो गई है बिल्कुल आसान, क्योंकि मैंने रिसेंटली बाय किया है ये वेस्ट पॉइंट का न्यू डिलक्स हैंड मिक्सर। ये मैंने मार्केट से बाय किया है, आपको भी ये सिंपल किसी स्टोर से, इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक मार्केट से इजीली अवेलेबल होगा। तो आइए मैं आप लोगों के साथ इसकी अनबॉक्सिंग करती हूँ। मैं साथ ही आपको इसके फ़ीचर्स भी बताऊंगी कि इसकी क्या क्या अच्छी बातें हैं। इसका मैं आपको कोड भी बता दूंगी ताकि इजीली आपको मार्केट में ये मिल जाए। यहाँ पे इन्होंने हमें दो तरह के बीटर दिए हुए हैं। यहाँ पे मेरे पास ये दो तरह के इसमें मुझे क्रोम्ड बीटर्स मिले हैं। इसमें इन्होंने क्रोमियम मेटल का यूज़ किया हुआ है और ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी के बीटर्स हैं। ये वाला जो आपके पास सेट है ये फॉर द मिक्सिंग एंड फॉर बेकिंग एग्स, जो आप एग्स का बैटर बनाते हैं, ये उसके लिए यूज़ होता है। इसके अलावा अगर आपने अपने जो हैं एग्स को बीट करना है तो उसमें भी ये बहुत अच्छा रहेगा। एंड इसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है और ये बहुत फ़ाइन क्वालिटी का बना हुआ है। The other one you can see over here, that is one the curly one. So it is basically, इसका जो पर्पज़ होता है वो इसलिए होता है कि अगर आपने अपनी डो को नीट करना है और अगर आप हैंड से उसको नहीं नीट करना चाह रहे, तो विद द हेल्प ऑफ दिस बीटर यू कैन ऑल्सो नीट योर डो। सो ये तो इसके बीटर्स हो गए। अब हम इसकी मशीनरी ओपन करेंगे और देखेंगे कि इसका इन्होंने मशीन सेट कैसा दिया हुआ है। साथ में ये इनकी बुक है जिसमें इन्होंने प्रॉपर डायरेक्शंस दी हुई हैं और किस तरह से आपने यूज़ करना है। इसमें हर पार्ट के बारे में इन्होंने डिटेल से एक्सप्लेन किया हुआ है कि आप किस तरह से इसको ये यूज़ करेंगे। ये मेरे पास इसका वारंटी कार्ड है और इसकी अच्छी बात ये वारंटी 2 ईयर्स की है। हम जितनी भी इलेक्ट्रॉनिक्स ख़रीदते हैं तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा वारंटी आपको 1 साल की मिलती है, 6 महीने की मिलती है। लेकिन इसके साथ आपको अच्छी बात यह है कि आप 2 साल तक इसकी आपके पास वारंटी है। तो ये हमारा मशीन सेट है। ये आप देख सकते हैं, ये इसका फ्रंट में आपको दिखा रही हूँ। अगर मैं आपको इसका टॉप दिखाऊं तो यहाँ पर इन्होंने ये स्पीड बटन्स दिए हुए हैं। इसमें 3 कैटेगरीज़ हैं स्पीड की, और ये वाला जो बटन है ये इजेक्ट इस पर लिखा हुआ है। आई डोंट नो यू पीपल कैन सी और नॉट, इस पर इजेक्ट लिखा हुआ है। जब आपने अपने बीटर्स को फिक्स करा और उसके बाद जब आप निकालेंगे तो आप ये वाला बटन प्रेस करेंगे तो आपके बीटर्स खुद ब खुद इसमें से निकल जाएंगे। मैं आपको इसकी सेटिंग भी बताती हूँ कि इसमें आपने सेटिंग किस तरह से करनी है। यहाँ पर इन्होंने 2 होल्स दिए हुए हैं, इसमें आप अपने इनको बीटर्स को फिट करेंगे। सी दिस इज़ फिट एंड नाउ यू कैन स्टार्ट इट एंड यू कैन मेक योर केक्स वट एवर यू वॉन्ट। अब इसको जो निकालने की बात है तो आप इसको इस तरह से पुल आउट नहीं करेंगे। जितनी इजीली आपने इसको पुश करके अंदर इसको लगाया है उस तरह से आपने इसको पुल नहीं करना। यहाँ पे जो इजेक्ट का बटन है आप इसको प्रेस करेंगे तो ये देखें, मैं जैसे ही प्रेस करूँगी तो ये मेरे हाथ में आ जाएगा, सिंपल। तो आप देख सकते हैं कि इसकी वर्किंग और ये ख़ुद कितनी ज़्यादा इन्होंने स्मार्ट बनाई हुई है। अब हम इसके बॉक्स पे आएंगे और देखेंगे कि उस पर इसके क्या क्या फ़ीचर्स लिखे हैं। यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है कि यहाँ पे इसका सबसे पहली बात तो ये कोड है इसका WF9401। इसके अलावा इन्होंने यहाँ पे मेंशन भी किया हुआ है कि इसकी 2 ईयर्स वारंटी है। यहाँ पर इसके इन्होंने फ़ीचर्स लिखे हुए हैं। इसके फ़ीचर्स क्या क्या हैं कि इसकी 3 स्पीड मोड्स हैं। इसमें आप 3 आपके पास मोड्स हैं जिसमें आप अपनी स्पीड सेट कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू योर मिक्सिंग।
आपके पास इन्होंने इजेक्ट बटन दिया हुआ है जिसकी वर्किंग मैं आपको बता चुकी हूँ। 2 क्रोम्ड बीटर्स फॉर एग्स एंड क्रीम। ये वाला जो आपको मैंने सेट दिखाया था इसमें भी यहाँ पे इन्होंने ये लिखा है कि अगर आपने क्रीमी मिक्सचर तैयार करना है या एग्स को अगर आपने बीट करना है तो आप ये यूज़ करेंगे। एंड 2 क्रोम्ड हुक्स फॉर डो। इसको बेसिकली हम हुक्स कहते हैं। ये जो मैंने आपको दिखाया भी था, ये जो यहाँ पे बने हुए, तो ये बेसिकली डो नीडिंग के लिए यूज़ होता है। इसके अलावा जो आपके पास दोनों बीटर्स हैं, बीटर्स और हुक्स जो हैं वो दोनों क्रोमियम मेटल के बने हुए हैं। साथ में इसकी इन्होंने यहाँ पे पिक्चर बनाई हुई है। तो ये था मेरा बीटर जो मैंने आपके साथ शेयर किया, जिसका रिव्यू मैंने आपको बताया। और बहुत जल्द इसी की मदद से मैं बहुत सी रेसिपीज़ बनाऊंगी और आप लोगों के लिए लेकर आऊँगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको शेयर कीजिए अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ और मुझे दुआ में याद रखिए। इंशाल्लाह फिर आऊँगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।